वेरी गुड मॉर्निंग। इस समय हम हैं लेह लद्दाख में। और जैसे कि मैंने पहले वीडियो में बताया था कि जो यहाँ की मिलिट्री फोर्सेस है उन्होंने जो लेह कारगिल मार्ग है वो रोक के रखा है। 2 दिन पहले इधर छोड़ते हैं, 2 दिन उधर छोड़ते हैं। तो उसी बीच एक दिन बचा था, तो सोचा है सोलो कैंपिंग करते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ। थैंक यू।